Last time we have done a formula for potential. Electric potential was given as 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r. Let us solve a sum related with that. 125 small liquid drops, each carrying a charge of 0.5 microcoulomb and each of diameter 0.1 meter, form a bigger drop. Calculate the potential at the surface of the bigger drop. Okay, so now potential ka formula malum hai. It is 1 upon 4 pi epsilon 0 q upon r. Now the trouble here is there are 125 small drops. So those small drops are combining to form, these are the small drops combining to form a bigger drop. So as a 125 small drops are there, which combine to form a bigger drop. Here the charge on each small drop is known. The charge on each small drop is known as 0.5 microcoulomb. That is 10 raised to minus 6 coulomb. So what will be the charge on the bigger drop? Because mujhe potential iska dhoondna hai. Iska nahi dhoondna hai. So potential mere ko iska find out karne ka hai. Okay, but to find that, I need to find the charge on this bigger drop. Small drop ke upar charge pata hai. 125 such drops are combined to form a bigger drop. So the charge of the bigger drop will become N into Q. That is 125 into 0.5 into 10 raised to minus 6 coulomb. Now I know the charge on the bigger drop. Jiska potential find out karna hai. Okay? Other than this, what is known? And each of diameter 0.1 meter form a bigger drop. Iska diameter malum hai. What is the diameter known of this? Small radius is known as half of diameter. Half of 0.1. Yani 0.05 meter. So radius of small drop is known. 0.05 meter. Calculate the potential at the surface of the bigger drop. Mujhe potential find out karna hai at the surface of the bigger drop. To find the potential at the surface of a bigger drop, mujhe bade wale drop ka radius chahiye. Now this is a very interesting concept. Ye concept sirf is chapter mein nahi hai, aur kahi sare chapters mein aata hai. When there are many things, many such small spheres combined to form a bigger sphere. तो तुमने 10th स्टैंडर्ड में पढ़ा था मेनी सच स्मॉल स्फीयर्स कंबाइन टू फॉर्म अ बिगर स्फीयर वॉल्यूम ऑफ अ बिगर स्फीयर इज n टाइम्स द वॉल्यूम ऑफ द स्मॉलर स्फीयर ओके आई विल राइट इट स्मॉल v ठीक है ओके वैसे तुमको सीधा सीधा फॉर्मूला याद रखना है रेडियस ऑफ द बिगर स्फीयर इज n रेज्ड टू 1/3 रेडियस ऑफ द स्मॉल स्फीयर When such number of small spheres combine to form a bigger sphere, तुमको सीधा formula याद रखना है. But how did I get this formula? I'm trying to explain you that. So volume of the bigger sphere, ये तो तुमको पता है 10th standard में किया था. 125 small spheres combine to form a bigger sphere. यानी volume of a bigger sphere is n number of times the volume of the smaller sphere. बगड़े बड़े वाले sphere का volume क्या आता है? 4/3 pi r³ n times smaller sphere का volume है 4/3 pi r³ 4/3 pi cancel हो गया taking cube root what does r becomes cube root किया r cube का cube root is r n का cube root is raised to 1/3 r cube का cube root is r check करो तो ये कई बार आने वाला है ऐसा numerical तो तुम लोग directly यहाँ से start कर सकते हो you don't have to explain this when there are many such small spheres combining into form a bigger sphere तुम सीधा इधर से शुरुआत करोगे आई होप इट्स क्लियर टू यू एवरीवन आवाज आ रहा है यस यस नाउ मेरे को बड़े वाले का रेडियस चाहिए क्यों बड़े वाले का रेडियस चाहिए बिकॉज़ बड़े वाले के सरफेस पे मेरे को पोटेंशियल फाइंड आउट करना है सो व्हाट इज द रेडियस ऑफ द बिगर बिगर स्फीयर n का वैल्यू नंबर हाउ मेनी सच स्फीयर्स वर देयर 125 का क्यूब रूट रेडियस ऑफ स्मॉलर स्फीयर इज 0.05 125 का क्यूब रूट बिकम्स 5 मालूम है ना इनटू 0.05 5 5 25 यानी 0.25 दिस इज द रेडियस ऑफ द बिगर स्फीयर
Okay, now we know the radius of this bigger sphere. We know the charge of the bigger sphere. तो मुझे उसका potential find out करना है. That is 1 upon 4 pi epsilon 0. Charge of the bigger sphere, radius of the bigger sphere. ये first step अपन ने सिर्फ arrange किया. Second step formula apply कर. तो मैंने charge कौन सा लिया? बड़े sphere का लिया. Radius भी मैंने बड़े sphere का ही लिया. 1 upon 4 pi epsilon 0 यानी 9 into 10 raised to 9. Charge on the bigger sphere is 125 into 0.5 into 10 raised to minus 6. I hope everyone knows 1 upon 4 pi epsilon 0 is 9 into 10 raised to 9. ये तुमने 11th में भी use किया है. Charge on the bigger sphere is 125. ये पूरा value. Charge of bigger sphere. Radius of a bigger sphere is 0.25. Okay. Now, 25 fives are 25. This is two places before decimal point. This is one place before decimal point. एक decimal point cancel हो गया. एक decimal point बच गया. यानी उसके कारण एक zero ऊपर आएगा. यानी 10 raised to 10 minus 6. 10 raised to 10 or minus 6 will become 10 raised to 4. This is 25 into 9. 9 5s are 45, 9 2s are 18. 22 answer becomes 225 into 10 raised to 4. Okay, please check your answer. 2.25 into 10 raised to 6. But part yaad rakhna hai, ye jo humne formula idhar ek apply kiya, kyunki ye kai baar repeat hone wala hai. So you should not get confused, even MCQs mein aayega. Theek hai, is chapter mein nahi, aage dusre chapters mein bhi aayega. Okay. Now, last year, magnetism chapter mein, we have done a term called as magnetic moment. Magnetic moment ka formula tha, pole strength into twice of length. What is magnetic moment? Magnetic moment matlab kya hota hai? Magnet mein do poles hota hai na? So, is pole ka pole strength is small m, is pole ka pole strength is minus m. Two opposite poles, okay, has a length between them, that is 12. Okay, so magnetic moment becomes small m into 2l. Are you clear with this? This is a formula for magnetic moment. You remember that formula? Because this concept will come in derivation. But now we are doing electrostatics. So how will it come? So the next derivation which we are doing is electric potential due to an electric dipole. हमने अभी थोड़ी देर पहले magnetic poles का लिखा था. Dipole का meaning होता है दो poles. तो magnet के अंदर already दो poles available है. Okay, but here I am going to take two separate charges. Positive charge, negative charge. Now these two charges will act like two poles. The length between them, I am going to take it as, this is L, L. Yani length kitna ho gaya? 2L. Once again. These are the two charges, plus Q, minus Q. I take the length between them as L, and L, yani total length becomes 2L. Okay, so looking at this itself, what is the electric dipole? Electric dipole moment. Last time I had a magnetic moment ka formula likha tha. What was that? Pole strength into twice of length. Okay, wo length yani pole to pole ka distance hota hai, 2L. Yahan par bhi same formula apply karo. Tell me, kya hai answer? What is P vector going to become? Yes, please. Q into 2L. Q into 2L. Yes. यहाँ पे pole strength था magnet का, यहाँ पे pole strength है charge का. Q into 2L. ये मैं पहले लिख के रख रहा हूँ because ये derivation में बीच में use होएगा, तो तुमको पता रहे. What are we trying to find is electric potential due to an electric dipole. This is your dipole. Now please do remember, dipole में मैंने एक positive charge रखा है, दूसरा negative charge रखा है, ठीक है? Magnet में एक north का एक south होता है, तब dipole create होता है,
वैसे इसके अंदर डाइपोल कब होगा जब पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज होगा. आई वॉन्ट टू फाइंड एन इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट दिस पॉइंट. आई विल कीप द टेक्सचर नेम्स इटसेल्फ. दिस आर पॉइंट्स ए, दिस इज पॉइंट बी, एंड आई एम ट्राइंग टू फाइंड द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट पॉइंट सी. ओके, इसका सेंटर ऑफ डाइपोल से डिस्टेंस आई एम टेकिंग इट एज आर. फ्रॉम वन पोल आई विल टेक द डिस्टेंस एज आर वन. From another pole, I take this distance as R2. Now, potential itself is a scalar quantity. मतलब potential का direction नहीं होता है. Potential का direction यानी उसका charge का sign होता है. मतलब उसमें direction नहीं होता है. क्योंकि direction नहीं है. It's not a vector quantity. It does not have a direction. Electric field is a vector quantity. Force is a vector quantity. Potential is not a vector quantity. Because potential is not a vector quantity, उसमें direction नहीं है, तो potential का formula मैं सीधा apply कर सकता हूँ. अभी हमने थोड़ी देर पहले potential का formula apply किया था. Can you remind me what was the formula of potential? 1/4 pi epsilon 0 q/r. Okay, let's find the potential at point A. Q का value क्या है इसका? ठीक है, Q. Okay. अब मेरे को इसका पोटेंशियल, जैसे लास्ट अभी मैंने न्यूमेरिकल किया, मैंने इसका पोटेंशियल सरफेस पे फाइंड आउट किया था, तो मैंने रेडियस लिया था आर, कैपिटल आर. वैसे मुझे इसका पोटेंशियल, आई वांट टू फाइंड द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू द इलेक्ट्रिक डाइपोल, दोनों का पोटेंशियल एट पॉइंट सी फाइंड आउट कर रहा है. सो डिस्टेंस कौन सा आएगा अगर मैं ए पॉइंट के कारण, ए चार्ज के कारण पोटेंशियल सी पे ढूंढ रहा हूं, तो डिस्टेंस कौन सा आएगा? R1. ऐसे पोटेंशियल एट B क्या रहेगा? पोटेंशियल ड्यू टू चार्ज B क्या रहेगा? थोड़ा फास्ट. Q upon R2. Yes, minus Q, Q आया. It's a scalar quantity, तो चार्ज जैसा है वैसा ही लेना है, डायरेक्शन से नहीं लेना है. तुम डायरेक्शन कब लेते हो? जब इलेक्ट्रिक फील्ड रहेगा. जैसे पॉजिटिव चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड इज आउटवर्ड्स, नेगेटिव चार्ज का इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्ड्स, हम लोग डायरेक्शंस मार्क करते हैं. इस केस में डायरेक्शन नहीं आएगा, इट्स अ स्केलर क्वांटिटी, तो तुमको जो भी मैग्नीट्यूड लेना वो वैसा का वैसा लेना. मुझे पोटेंशियल सी पे ढूंढना है. दैट पोटेंशियल सी विल बी द पोटेंशियल ड्यू टू ए एंड ड्यू टू बी. यानी पोटेंशियल सी पे किसके कारण रहेगा? ए के कारण रहेगा, बी के कारण रहेगा. यानी इन दोनों को ऐड करना है. सो लेट अस रिमूव कॉमन. 1/4 pi epsilon 0 एंड Q इज कॉमन. क्या बचेगा? 1/R1. ये माइनस साइन है, वैसे तो प्लस है, बट बिकॉज ऑफ दिस माइनस साइन यहां पे क्या आएगा? 1/R2. एनीवन हैज अ ट्रबल विद दिस? नो सर. समझ में आ गया क्या किया है? ओके. इसके बाद का जो डेरिवेशन का पार्ट है ना, इसमें बहुत सारे कैलकुलेशन इन्वॉल्व है, तो तुमको बीच बीच में कुछ स्टेप्स है जो तुम लोग लर्न करके रख देना, उससे तुम्हारा डेरिवेशन के टाइम पे वो अटकोगे नहीं. वरना इट्स क्वाइट सिंपल, बस वो डेरिवेशन में थोड़े थोड़े जगह पे ना थोड़ा डिफिकल्टी लेवल इंक्रीज किया हुआ है. ओके, नाउ टू अंडरस्टैंड दैट, लेट्स टेक दिस एंगल एज थीटा. ठीक है, इफ आई ड्रॉ परपेंडिकुलर ओवर हियर एंड इफ आई ड्रॉ परपेंडिकुलर फ्रॉम हियर, ठीक है, so this becomes an acute angle triangle. कौन सा? Triangle AOC becomes an acute angle triangle. Okay, because triangle AOC is an acute angle triangle, हमने acute angle triangle का 10th standard में Pythagoras theorem chapter में एक formula पढ़ा था. Acute angle triangle में आएगा R1 square. मैं तुमको फॉर्मूला याद दिला रहा हूं. ओके, इफ आई वांट टू फाइंड एसी स्क्वायर, एक्यूट एंगल ट्रायंगल का एसी स्क्वायर का फॉर्मूला था एबी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर. याद आया? व्हाट वाज एसी स्क्वायर इक्वल टू? एबी स्क्वायर प्लस बीसी स्क्वायर माइनस ट्वाइस ऑफ बेस बीसी और इससे दूर वाला साइड यानी बीडी. तो तुम्हारा फॉर्मूला ऐसे था, एसी स्क्वायर इज इक्वल टू एबी स्क्वायर
प्लस बी सी स्क्वायर, यानी साइड्स ऑफ ट्राइंगल आ गए। ए सी स्क्वायर इज इक्वल टू ए बी स्क्वायर प्लस बी सी स्क्वायर माइनस ट्वाइस ऑफ बेस बी सी इंटू इससे दूर वाला पार्ट, ये जो परपेंडिकुलर है ये दूर वाला पार्ट यानी बी डी। आई होप यू रिमेंबर दिस फॉर्मूला। नाउ यही एक्यूट एंगल ट्राइंगल का फॉर्मूला इधर यूज करो। ट्राइंगल का नाम AOC है, एक्यूट एंगल, ये परपेंडिकुलर है। आई जस्ट नेम दिस परपेंडिकुलर, इसको E और F नेम कर रहा हूं, ठीक है। सो नाउ टेल मी व्हाट इज R1 स्क्वायर। R1 स्क्वायर ये एक्यूट एंगल ट्राइंगल है, यहां से यहां तक का लेंथ R है, ठीक है। ओके, सो व्हाट इज R1 स्क्वायर इक्वल टू इस ट्राइंगल में। What was AC square equal to? Triangle के sides आए थे, AB square plus BC square. तो वैसे R1 square में क्या आएगा? L square plus R square. So R square plus L square. फिर acute angle triangle में minus sign आता है. Minus twice पूरा base आएगा. R बस इधर ही student अटकता है. तो R1 से दूर वाला side यानी ये side. ये वाला side आएगा. ठीक है, तो ये एंगल थीटा है, ये एल है, जिसके साथ एंगल फॉर्म करता है वो क्या रहेगा? एल कॉस थीटा। एल कॉस थीटा यानी यहां पर मेरे को ये साइड चाहिए, ये वाला, ये आर वन है ना, देखो एसी था ना तो इससे दूर वाला साइड आया था, तो वैसे ये आर वन था तो इससे फार अवे साइड रिमोट साइड आएगा यानी ये वाला साइड आएगा। सो व्हाट इज योर फॉर्मूला? ये एल है तो जिसके साथ एंगल फॉर्म करता दैट इज एल कॉस थीटा, तो दिस टर्म इज एल कॉस थीटा। ठीक है, नाउ this is r1 square, okay. Now similar way let's write r2 square. Now before I write r2 square, pehle r1 square hai na, uske andar se hum log r square common nikal le, to batao mere ko kya kya bachega? Idhar sab mein se r square common nikala, yani idhar bachega 1, idhar bachega l by r ka square, idhar bachega l upon r cos theta. याद तक क्लियर हुआ? एनी ट्रबल टिल हियर? नो सर। ओके, मैंने आर स्क्वायर कॉमन निकाला है, आर स्क्वायर कॉमन निकाला तो इधर बचता है वन, इधर बचेगा एल अपॉन आर का स्क्वायर, इधर में से एक आर कॉमन हो गया, एक आर बच गया, तुमने आर स्क्वायर कॉमन निकाला तो सिर्फ आर ही कॉमन आता है, तो फिर भी एक और आर चाहिए ना, वो आर लाने के लिए एल बाय आर किया, ठीक है। ओके, अब ट्राइंगल ए बी OC is an obtuse angle triangle. Now BOC is an obtuse angle triangle. So now let's apply the same property. See, फरक आएगा साइन माइनस के बदले प्लस आएगा. So tell me, R2 square. What is R2 square? What is R2 square? Triangle का नाम ये है. मैंने क्या कहा था, ट्राइंगल का नाम जो रहेगा ना, अगर AC स्क्वायर चाहिए तो दूसरा दोनों साइड पहले आएगा, यानी मैंने R2 स्क्वायर बोला, ट्राइंगल का नाम ये वाला है, तो दूसरा साइड कौन सा है? R स्क्वायर R स्क्वायर प्लस L स्क्वायर। ओके, यस, व्हाट इज R2 स्क्वायर इक्वल टू R स्क्वायर प्लस L स्क्वायर। सो आई थिंक दैट इज नॉट अ प्रॉब्लम फॉर यू। मैंने कहा था इधर प्लस आता है ऑब्ट्यूज एंगल में, फिर ट्वाइस ऑफ बेस आएगा, ट्राइंगल का बेस, ट्राइंगल का बेस इज आर, फिर इससे दूर वाला साइड आएगा यानी ये वाला लेंथ आएगा, ठीक है। अच्छा, ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी थीटा है, ये वापस एल है, मेरे को ये लेंथ चाहिए, ये वाला लेंथ, ये एंगल थीटा, ये एल है, कैन यू टेल मी ये लेंथ कितना आएगा? एल कॉस थीटा। एल कॉस थीटा, एल कॉस थीटा, व्हाई? बिकॉज जिसके साथ एंगल फॉर्म करता है दैट इज कॉस थीटा। क्लियर विद दिस? Yes sir. Yes sir. Now वापस एक बार R square common निकाल। So वापस R square common निकाला। Tell me क्या बचेगा? One plus R the yes please. One plus बोलो यहाँ पे क्या आएगा? L upon R square plus two. टू, एक आर कॉमन आया, इधर में से भी एक आर जाएगा तो ये बचेगा एल अपॉन आर कॉस थीटा। ओके, आई सपोज दिस पार्ट इज क्लियर, ठीक है।
Yes, sir. Anyone has yes, a question till here, please ask. Okay. Now, L upon R, this L upon R is quite smaller than R. Okay, this L upon R is quite, see, in fact, this goes like this, that L is quite smaller than R. Therefore, L upon R is small. Therefore, L square upon R square is negligible. वो negligible concept क्यों ला रहे हैं? So that I can remove this term. मैं ये पूरा का पूरा term ही हटा रहा हूँ. L square upon R square. So now tell me, ये R1 square का formula क्या बनेगा? अगर मैंने ये L upon R का square हटा दिया. R square one ये पूरा term zero हो गया plus two L by R cos theta. याद तक clear? So this is R1 square and R2 square. Now R1 square R2 square आ गया. Now let us take a square root. So when I take a square root, जब मैंने इसका स्क्वायर रूट किया तो ये आर हो जाएगा और इसका स्क्वायर रूट यानी रेस टू हाफ हो जाएगा. इसका स्क्वायर रूट यानी रेस टू हाफ हो गया. वैसे मैंने जब इधर स्क्वायर रूट किया तो ये आर हो जाएगा और ये पूरे ब्रैकेट का स्क्वायर रूट यानी रेस टू हाफ होएगा. मेरे को एक्चुअल में चाहिए क्या मालूम है? वन अपॉन आर वन. ये मैं पूरा मेहनत, सिर्फ ये जो इतना स्टेप है ना, मैंने कहा था यही स्टेप है ना, तुमको याद रखना थोड़ा डिफिकल्ट होगा एग्जाम में. ठीक है, तो इसके बीच बीच में हमको कुछ स्टेप्स याद रखना है. ठीक है, विल कम टू दैट लेटर. बट मैंने ये पूरा स्टेप कर क्यों रख रहा हूं? कर क्यों रहा हूं? बिकॉज मेरे को 1 अपॉन आर वन चाहिए, 1 अपॉन आर टू चाहिए. सो लेट्स डायरेक्टली फाइंड 1 अपॉन आर वन, जहां पे मैंने स्क्वायर रूट भी किया है और रेसिप्रोकल भी किया है. कैन यू टेल मी 1 अपॉन आर वन का आंसर क्या आएगा? Yes, please. One upon R. One upon square root R. भी करना है, reciprocal भी करना है. यानी square root किया, R square का square root R होता है. हाँ. तो उसका reciprocal हो गया one upon R. One minus 12 upon R cos theta का raise to half होता है. उसका reciprocal यानी क्या आएगा? One minus 12 upon R cos theta, ये one upon आता है, यानी minus half. I hope this part is clear. ठीक है, नहीं तो अननेसेसरी स्टेप्स बढ़ेगा. पहले मैं स्क्वायर रूट करूं फिर रेसिप्रोकल करूं. ठीक है, तो मैंने दो स्टेप साथ में कर लिया है. When I take square root R1 square का square root is R1 और सेम वे टेल मी व्हाट इज 1 अपॉन आर टू. अब इसका आंसर बताओ. ठीक है, बाइनोमियल में ना ये टर्म आगे आ जाता है, इससे मल्टीप्लाई हो जाता है. ठीक है, दिस इज बाइनोमियल एक्सपांशन. ये तुमने लास्ट ईयर किया हुआ है बाइनोमियल एक्सपांशन मैथमेटिक्स में जो चैप्टर था. ये टर्म आगे आ जाएगा. यानी Now tell me what is 1 upon R1. Yes, please. ये minus half इधर आगे आ जाएगा. So what is 1 upon R1? 1 upon R, बोलो जल्दी क्या आएगा? Minus half आ गया है. इधर इधर आ गया minus half. Minus minus plus हो गया. 2 और half cancel हो गया. यानी क्या आएगा answer? 1 plus. L upon L R theta. अब ये हमारे raise to minus half चला गया. Same way 1 upon R2 का formula क्या बनेगा? 1 upon R 1 minus L upon R minus क्यों आया? ये minus इधर आएगा और ये half इधर cancel हो जाए. 1 upon minus L upon R cos theta. अगर किसी को याद नहीं है तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ. दिख रहा है क्या? वन प्लस एक्स रेस टू माइनस एन का एक्सपांशन का फॉर्मूला था 1
माइनस एन आगे आएगा, वन माइनस एन एक्स, ये फॉर्मूला लर्न करो। ये बाइनोमियल एक्सपांशन का फॉर्मूला है, मैंने यही फॉर्मूला इधर अप्लाई किया हुआ है, तो ये माइनस हाफ इधर आ गया है, माइनस एन इधर आगे आता है, ठीक है। सो दैट फॉर्मूला वी हैव अप्लाइड हियर। नाउ आई वांट टू सब्ट्रैक्ट देम, सो व्हाट इज द आंसर ऑफ 1 अपॉन आर वन माइनस 1 अपॉन आर टू? दोनों में से 1 अपॉन आर कॉमन निकलेगा, दोनों में से 1 बाय आर, मैंने इन दोनों को सब्ट्रैक्ट किया क्योंकि मेरे को यही फाइंड आउट करना है, दिस इज माई टारगेट। 1 अपॉन आर वन माइनस 1 अपॉन आर टू कॉमन निकाला, सॉरी सब्ट्रैक्ट किया, 1 अपॉन आर कॉमन है, अब अंदर का टर्म सब्ट्रैक्ट करो, 1 प्लस एल बाय आर कॉस थीटा माइनस 1 माइनस एल बाय आर कॉस थीटा, ठीक है। एनी क्वेश्चंस क्लियर? नो सर। प्लीज। नो सर। ओके, ये 1 और ये 1 कैंसिल हो गया, माइनस इनटू माइनस इज प्लस, तो एल बाय आर कॉस थीटा प्लस एल बाय आर कॉस थीटा विल बिकम 2L by R cos theta. So, ये 1 upon R1 minus 1 upon R2 का relation आ गया। अब ये पूरा relation हमने इसके लिए लाया था। अब इधर substitute कर देते हैं, ठीक है? अभी अपने पास जगह का बहुत problem है, ठीक है? तो बाकी अब नहीं कर सकते। अब यही वाला रिलेशन मैं ऊपर लिख रहा हूं, मैं पहले लिख देता हूं, सो हियर पोटेंशियल एट सी जो मेरा डेरिवेशन था, दैट इज 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 इनटू क्यू। अब 1 अपॉन आर वन माइनस 1 अपॉन आर टू अपन ने ढूंढ लिया है, उसका आंसर क्या आया था? 12 कॉस थीटा अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है। अब मैं डायरेक्टली वो वैल्यू ऊपर लिख रहा हूं यहां पे, सो आंसर विल बिकम, दिस विल बिकम 12 cos थीटा अपॉन r स्क्वायर। यहां तक क्लियर हुआ? यस प्लीज। हां सर। नाउ डू यू रिमेंबर ये इसको क्या बोलते हैं? लैम्डा मैग्नेटिक डाइपोल। यस, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, यानी आंसर क्या आएगा? 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 पी कॉस थीटा अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है। दिस इज इलेक्ट्रिक पोटेंशियल। नाउ सिंस इट्स अ स्केलर क्वांटिटी, इसको मैं डॉट प्रोडक्ट में अरेंज कर सकता हूं, बिकॉज यहाँ पे कॉस थीटा है और वैसे भी ये स्केलर क्वांटिटी है, तो इसको डॉट प्रोडक्ट में अरेंज करते हैं। डॉट प्रोडक्ट के लिए सबसे पहले एंगल थीटा किसके बीच में है? एंगल थीटा इज बिटवीन दिस मोमेंट, एंगल थीटा इज बिटवीन दिस मोमेंट, यानी ये पी वेक्टर इधर होता है, दिस इज द डायरेक्शन ऑफ पी वेक्टर एंड दिस इज आर, एंगल थीटा उनके बीच में, तो इट्स एन एंगल बिटवीन पी एंड आर, बट आर तो नीचे है ना, तो याद है नीचे कोई टर्म होता है तो उसका वेक्टर फॉर नोटेशन ऊपर कैसे लिखते हैं? ये पहले भी कर चुके हैं, यूनिट वेक्टर। यस, पी वेक्टर डॉट यूनिट वेक्टर, क्योंकि मेरे को उसका सिर्फ ये चाहिए, डायरेक्शन चाहिए, अपॉन आर स्क्वायर। सो दिस इज योर इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू एन इलेक्ट्रिक डाइपोल। डोंट बी कंफ्यूज्ड बिटवीन द आंसर्स, क्वेश्चन ठीक से पढ़ना। यहां पर क्वेश्चन था फाइंड इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इससे पहले भी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल किया, बट दैट वॉज ड्यू टू अ चार्ज, दिस इज फाइंडिंग इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ड्यू टू डाइपोल। सो देयर आर टू पोल्स, उसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एट पॉइंट सी फाइंड आउट किया हुआ है। I hope this part is clear. तो ये dipole का answer आएगा, तो ये पूरा derivation आएगा. Now where all you have to remember things, ठीक है? तुमको पूरा derivation में भी याद नहीं रहे, ठीक है? तो तुमको main चीजें याद रखनी है, ठीक है? तुमने यहाँ तक तो लेके आना, ये तो तुमको याद रखना ही रखना है, this is important step. तुमको इसके बाद का है ना एक value याद रखना है जहां पे तुमको पहुंचना है, that is ये वाला value. R1 square is R square minus 1 minus 12 by R cos theta. ठीक है, तो अगर समझो बीच का कोई स्टेप भूल गए, देन डू यू रीच सर्टेन स्टेप, फिर इसका रेसिप्रोकल करना है और बाइनोमियल करना है। ये स्टेप याद रखोगे ना, तो इसका रेसिप्रोकल करके बाइनोमियल अप्लाई करना है। सी, मैंने इधर रेसिप्रोकल किया है, स्क्वायर रूट किया है, बाइनोमियल किया है,
तो ये जो रेसिप्रोकल करना है, स्क्वायर रूट करना है और बाइनोमियल करना है, दैट इज नॉट प्रॉब्लम बिकॉज वो मैथमेटिकल है, दैट एवरीवन कैन डू इट. सब्ट्रैक्ट करना वो भी तुम याद रख सकते हो, ठीक है. उसके बाद ये फाइनल आंसर वो याद रखो. तो तुमको ये स्टेप एक याद रखना है, लर्न करके रखो, क्योंकि अगर कभी भूल गए तो ये स्टेप याद रहेगा. एटलीस्ट सम थिंग्स यू आर नॉट रिटन यू रीड समवेयर, ठीक है. तो तुमको मार्क्स तो मिलेगा, एटलीस्ट सम मार्क्स मे बी डिडक्टेड बिकॉज यू आर नॉट डन ऑल स्टेप, बट समवेयर यू रीच्ड. एंड फिर बाद में सब्ट्रैक्शन का वैल्यू याद रखना ताकि तुम्हारा फाइनल आंसर करेक्ट है क्या नहीं वो मालूम पड़ेगा. 12 cos थीटा अपॉन r स्क्वायर, ये दो स्टेप लर्न कर लेना, ठीक है. एंड देन यू पुट अप ओवर हियर q into 12 इज मोमेंट, और फिर उसको डॉट प्रोडक्ट में अरेंज किया हुआ. एनी क्वेश्चंस प्लीज आस्क. ओके, सो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल का अभी अपने फॉर्मूला लर्न किया. सो अगर एक्सियल पॉइंट ले लिया तो सी पॉइंट मेरा या तो इधर आएगा या तो इधर आएगा, थीटा का वैल्यू या तो जीरो आएगा या 180 आएगा, यानी कॉस थीटा का वैल्यू मैक्सिमम आएगा. सो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल विल बिकम मैक्सिमम, अभी मैं सिर्फ जीरो वाला वैल्यू ले रहा हूँ, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल विल बिकम मैक्सिमम पी अपॉन आर स्क्वायर, ठीक है. दिस इज द इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इफ सी पॉइंट इज ऑन एक्सिस, यानी एक्सियल पॉइंट है. Case 2, now this is interesting. Now, if C point is at equator, point C is at equator. अगर वो equator पे है, तो can you tell me theta कितना है? 90. So, cos theta कितना है? Zero. So, potential क्या रहेगा अगर equator पे point रहा तो? Zero. So, electric potential, क्योंकि यहाँ पे cos theta जीरो है तो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल बिकम जीरो, ठीक है. सो वर्क इज पोटेंशियल इनटू चार्ज. इफ द पॉइंट इज एट एन इक्वेटर एंड इफ आई एम मूविंग अ पॉइंट, ये तुम्हारा आंसर है टेक्स्ट बुक का, ये तुम्हारा टेक्स्ट बुक में से पेज नंबर 212 का फर्स्ट क्वेश्चन, प्लीज कम टू दैट. आई एम मूविंग दिस चार्ज इन एन इक्वेटोरियल प्लेन, तो व्हाट इज द वर्क डन, क्या आएगा वर्क डन, व्हाट इज वर्क, पोटेंशियल इज वर्क अपॉन चार्ज, तो वर्क बिकम्स पोटेंशियल इनटू चार्ज. टेल मी इक्वेटोरियल प्लेन पे पोटेंशियल कितना है? जीरो. तो जीरो इनटू चार्ज यानी जीरो. सो नो वर्क इज डन व्हेन द चार्ज इज मूविंग इन एन इक्वेटोरियल प्लेन. समझ में आ रहा है? Clear with this? अपने दो चार्ज का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल पॉइंट सी पे फाइंड आउट किया. वैसे ही इफ देयर आर सिस्टम ऑफ चार्जेस, देयर आर मेनी चार्जेस ओवर हियर, तो उसका इलेक्ट्रिक पोटेंशियल आई वांट टू फाइंड इट एट पॉइंट पी. सो डिस्टेंस इज आर वन, आर टू, आर थ्री, आर फोर. सो इट्स वेरी सिंपल, द टोटल पोटेंशियल एट पॉइंट पी विल बिकम पोटेंशियल ड्यू टू ऑल द इंडिविजुअल चार्जेस. समझा? सो सबका इंडिविजुअल चार्ज का पोटेंशियल में 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 कॉमन आएगा, ठीक है. इसका पोटेंशियल अप्लाई फाइंड आउट करने के लिए इसका चार्ज q1 है, इसका डिस्टेंस r1 है, यानी क्या आएगा q1 अपॉन r1. सी पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या है? 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 q अपॉन r. दिस इज द फॉर्मूला फॉर पोटेंशियल. ओके, तो v1 का पोटेंशियल क्या रहेगा? 1 upon 4 pi epsilon 0, इसका चार्ज q1 है, इसका डिस्टेंस r1 है, प्लस v2, सबका 1 upon 4 pi epsilon 0 कॉमन है, q2 upon r2, q3 upon r3, q4 upon r4, ठीक है. दिस कैन ऑल्सो बी रिटन एज 1 upon 4 pi epsilon 0 समेशन ऑफ q upon r, r is equal to 1 till n. दिस इज जस्ट रिप्रेजेंटेशन. यह आंसर MCQs में भी आता है. When I bring one point in this coordinate system where there is no electric field, there is no work performed. Yaad rakhna. When I bring the first charge in a coordinate system where there is no electric field, there is no work done. Ye MCQ mein bhi aayega. Theek hai? But as soon as I bring the second charge from infinity,
जहां पे देयर इज नो इलेक्ट्रिक फील्ड टू दिस पॉइंट वेयर देयर इज अ पोटेंशियल क्रिएटेड ड्यू टू दिस चार्ज. इसका इलेक्ट्रिक फील्ड या इसका पोटेंशियल इधर एक्ट कर रहा है. व्हेन आई एम ब्रिंगिंग दिस सेकंड चार्ज फ्रॉम इंफिनिटी जहां पे देयर इज नो इलेक्ट्रिक फील्ड टू दिस पॉइंट ऑब्वियसली देयर इज गोइंग टू बी इलेक्ट्रिक पोटेंशियल. यानी देयर विल बी सम वर्क परफॉर्म. दैट वर्क परफॉर्मड इज इलेक्ट्रिकल एनर्जी. ओके सो व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ दैट. सो सबसे पहले ये चार्ज का पोटेंशियल, ये चार्ज का पोटेंशियल इधर क्या क्रिएट होएगा, लेट्स फाइंड आउट. इसका पोटेंशियल कितना क्रिएट होगा वो फाइंड आउट करते हैं. ये डिस्टेंस r1 है, सेकेंड चार्ज आई ब्रॉट, उसका डिस्टेंस फ्रॉम द कोऑर्डिनेट सिस्टम ओरिजिन इज r2, एंड दिस डायरेक्ट डिस्टेंस आई एम टेकिंग इट एज ab, और आई विल कॉल इट एज r12 वेक्टर. ओके, बिकॉज इसका डायरेक्शन टुवर्ड्स b है. नाउ जो पॉइंट ए पहले लाया था, स्टार्टिंग में लाया था, उसके लिए कोई वर्क परफॉर्म नहीं हुआ, बट इसने अपने अराउंड में इलेक्ट्रिक पोटेंशियल प्रोड्यूस किया. सो व्हाट इज दैट पोटेंशियल प्रोड्यूस्ड. वी वन इज वन अपॉन फोर पाई एप्सिलॉन जीरो, इसका चार्ज क्यू वन है और उसका ओरिजिन से डिस्टेंस आर वन है. अब मेरे को पोटेंशियल एनर्जी चाहिए. एनर्जी किसके कारण एनर्जी प्रोड्यूस हो रहा है, बिकॉज आई ब्रॉट चार्ज Q2 इन द विसिनिटी. सो व्हाट इज पोटेंशियल एनर्जी फॉर्मूला. ठीक है, सो नाउ टेल मी व्हाट इज द पोटेंशियल एनर्जी क्रिएटेड ड्यू टू दीज टू पॉइंट चार्जेस. दोनों पॉइंट चार्जेस के कारण क्या पोटेंशियल एनर्जी क्रिएट होगा, इसका पोटेंशियल और इसका चार्ज, यानी क्या रहेगा V1 into Q2. ये V1 into Q2 क्यों आया पोटेंशियल एनर्जी, क्लियर हुआ प्लीज. यस सर. यस सर. इसका इस चार्ज का पोटेंशियल क्या क्रिएट हुआ और दूसरा चार्ज उधर विसिनिटी में आ गया, ठीक है, उसका चार्ज. सो व्हाट इज V1, 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 Q1 अपॉन R1 into Q2. दिस इज योर फर्स्ट पार्ट ऑफ द डेरिवेशन, पोटेंशियल एनर्जी of a system due to two point charges. ठीक है, now same derivation को आगे extend करना है. Potential energy of a system of n point charges. अब एक दो point नहीं है, now there are n number of points. Okay, so now to find that I am going to bring second third charge in the vicinity over here. मैं यहां पे थर्ड चार्ज विसिनिटी में ला रहा हूं. ठीक है, सो व्हाट इज गोइंग टू बी द इफेक्ट. तो मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूं, तुमको वो सब एक्सप्लेन नहीं करना है डायग्राम से. 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0 कॉमन रहेगा. समझो मैंने थर्ड चार्ज इधर लेके आया Q3, व्हिच इज एट द डिस्टेंस ऑफ R3. ठीक है, आर यू क्लियर. अच्छा एक बस फर्क करना है यहां पे, इधर डिस्टेंस ना ये R12 आएगा, इट्स अ डिस्टेंस बिटवीन दीज टू चार्जेस. ओके, नाउ इफ आई ब्रिंग दिस थर्ड चार्ज ओवर हियर एट अ डिस्टेंस R3, तो उसका इसका पोटेंशियल एनर्जी ड्यू टू दिस चार्ज इज क्रिएटेड एंड इसका पोटेंशियल एनर्जी ड्यू टू दिस चार्ज इज क्रिएटेड. जैसे मैंने एक चार्ज एक्स्ट्रा इधर लाया तो पोटेंशियल एनर्जी वॉज क्रिएटेड. वाई, बिकॉज इसका पोटेंशियल इस पे इफेक्ट हुआ. वैसे मैंने अगर तीसरा चार्ज लाया तो इसका पोटेंशियल इधर इफेक्ट करेगा, इसका पोटेंशियल इधर इफेक्ट करेगा, यानी कि इधर सब जगह पे एनर्जी प्रोड्यूस होएगा, इधर भी प्रोड्यूस होगा, इधर भी प्रोड्यूस होएगा, यानी 1 अपॉन 4 पर एप्सिलॉन 0 कॉमन आएगा, इन दोनों के बीच में पोटेंशियल एनर्जी क्रिएट होएगा, यानी क्या आएगा Q1 Q3 अपॉन R13 वेक्टर, 13 वेक्टर. दूसरा इसके और इसके बीच में पोटेंशियल एनर्जी क्रिएट होएगा, यानी Q2 Q3 अपॉन R 2, 3 वेक्टर. ठीक है, नाउ अज्यूम करो सिमिलरली इफ फोर्थ चार्ज इज ब्रॉट. अब यही डेरिवेशन वापस आगे कंटिन्यू करो. फोर्थ चार्ज इज ब्रॉट, मैंने और एक चार्ज लेके आया Q4 इन विसिनिटी. ठीक है, सो इसका ये व्हेन आई ब्रिंग इट, इनके बीच में वर्क परफॉर्म होएगा या फिर पोटेंशियल एनर्जी क्रिएट होएगा, इधर पोटेंशियल एनर्जी क्रिएट होएगा, इधर क्रिएट होएगा. So tell me the same formula for four charges. क्या आएगा? इन दोनों के बीच में क्रिएट हुआ क्या आंसर आएगा? Q4.
q1 q4 upon r14 वेक्टर प्लस इन दोनों के बीच में यानी q3 q4 अपॉन r34 प्लस इसके और इसके बीच में यानी q2 q4 अपॉन r24 वेक्टर. ठीक है, दिस इज ड्यू टू n पॉइंट चार्जेस. ओके, नाउ सेम फॉर्मूला आई कैन रिपीट राइट इट फॉर मेनी n नंबर ऑफ चार्जेस. For n number of charges, the same formula will become summation of Q1, QK, R, JK, Q1, Q, JK, where for all pairs, मतलब अगर मैंने एक पेयर लाया, एक चार्ज लाया तो वो सबका पेयर फॉर्म हो जाएगा. ठीक है, so I have written there all pairs. ठीक है, please go through this.